आज फिर मेड नहीं आई, पर कोई बात नहीं, आई एम हैप्पी अबाउट इट। व्हाई? बिकॉज ये है ना मेरे साथ। दिस इज ड्रीम का वैक्यूम क्लीनर, जो कि रोबोटिक वैक्यूम क्लीनर है। F9 Pro इसका नाम है और ये हाल ही में लॉन्च हुआ है। और क्या था, चल पड़े हम इससे काम करवाने। देखते हैं अब कैसा काम करते हैं और आपको पूरा रिव्यू देंगे हम इस रोबोटिक वैक्यूम क्लीनर का। This is Dreame F9 Pro, the vacuum cleaner robot. And talking about the design first, like any other cleaning robot, this one too has a circular shape. The robot is quite clean in design and looks very classy. Just a simple branding on the top with few buttons that are used to operate this one. The main functions and the working actually lies at the bottom of this robotic cleaner. Now, if we open the lid on the top, you could see there is a small comb and a cutter which actually is used to detangle and clean the brush that's given in the bottom. Taking a closer look at the bottom, here you are, you could see that it is a circular base, and this one has a brush that is actually used to clean the floor. And you could see small brushes that you need to fix on both the sides of the robot. These are also used to clean the dust on the floor. Well, for mopping, you have another attachment that you could see. You could just remove this and put this jar, fill it with water, and here is the mop cloth that actually mops the floor as well. अगर कहीं भी टक्कर होती है तो ये अपना रास्ता बदल के खुद नया रास्ता बना लेता है। F9 Pro में इम्प्रेसिव 150 मिनट्स का रन टाइम है, जो कि एक्सटेंडेड क्लीनिंग सेशन देता है बिना इंटरप्शन के। डस्ट बॉक्स और वाटर टैंक की बात करें तो ये काफी स्पेशियस है। 570 ml डस्ट बॉक्स है और साथ ही F9 Pro इफेक्टिवली आपके बालों को, डस्ट को और गंदगी को स्टोर कर लेता है। वहीं आपको बताएं कि इसमें बिल्ट इन 236 ml वाटर टैंक भी है, जो नॉन स्टॉप मॉपिंग करता है एंड गिव्स यू अ गुड क्लीनिंग एक्सपीरियंस। It has good cleaning modes. You can easily set swipe, mop or simultaneous sweep and mop modes through the Dreamehome app. जी हाँ, इसको आप अपने फोन पे डाउनलोड कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं after searching for the vacuum cleaner that you're using. And yes, it offers flexibility in cleaning options. This one is powered by a highly efficient 3200 mAh battery and cleans up about 160 meters square of floor area on a single charge, ensuring smooth charging and an uninterrupted cleaning. The smart vacuum cleaner intelligently knows when to recharge. तो जब इसको रिचार्ज करना है, होम बटन दबाइए और ये अपने चार्जर पे खुद ब खुद लौट जाता है। It delivers a powerful suction power of 2500 PA, facilitating easy removal of hair and dirt. Users can adjust suction levels between 4 test settings to meet various cleaning needs. Talking about the connectivity, the F9 Pro offers convenient connectivity options including Wi-Fi, app and Alexa integration, enhancing user controls and accessibility. तो अब आपके आवाज की कमांड भी ये आराम से समझ जाएगा। जो आपकी मेड भी नहीं सुनती है, ये सुनेगा। एंड अगेन लास्ट बट नॉट द लीस्ट, इसकी कीमत है 24,999 और आप इसे Amazon से खरीद पाएंगे। सो हमने दिया आपको ड्रीम F9 Pro का पूरा क्लीनिंग डेमो और बताया सब कुछ इसके बारे में। So well, now the question is, should you be buying this bot or not? बिल्कुल खरीदना चाहिए। Why? Well, the design is pretty good. It's very stylish and very smart and very sturdy vacuum cleaner. Second, the tank that is given in here is pretty big, तो आपको बाद में refill जो होता है बार बार नहीं करने की ज़रूरत है और एक ही बार में काफ़ी अच्छे और बड़े फ्लैट या घर की मॉपिंग कर सकता है विदाउट अ रिफिल। वेल, बैटरी काफ़ी बेहतरीन लगी हमें इसकी एज कम्पेयर टू अदर ब्रांड्स दैट हैव यूज्ड। सो बैटरी काफ़ी लंबी चली, तो बार बार डॉक पे पास ये नहीं जाता चार्ज होने के लिए।
मॉपिंग और क्लीनिंग में ज़्यादा इसका ध्यान रहता है। और वहीं परफॉर्मेंस बोलें तो काफ़ी बेहतरीन रही, अच्छे से इसने साफ़ किया, मॉपिंग हो चाहे डस्टिंग हो, दैट इज़ एक्चुअली अ गुड परफॉर्मेंस फ्रॉम दिस बॉट। और पहला जो इसका मॉडल है उससे भी काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी अपडेट दिया गया है इन टर्म्स ऑफ स्पेक्स ऑल्सो। 24,999 रुपये इसकी कीमत है। आप अमेजोन से इसे खरीद सकते हैं। वेल, कीमत आपको थोड़ी ज़्यादा लगेगी एज़ कम्पेयर टू अदर बॉट्स दैट आर अवेलेबल, लेकिन मैं आपको ये बता दूं दैट इसमें जो स्पेक्स दिए गए हैं, जो इसकी परफॉर्मेंस है, वो एक्चुअली वर्थ इट है विद द प्राइस दैट इट इज़ एट। सो ओवरऑल अ गुड प्रोडक्ट, इम्प्रेसिव प्रोडक्ट। और कुछ जानना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में लिखें, और कुछ और देखना चाहते हैं या आप इसी प्रोडक्ट के बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो वो भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। फिलहाल दिस इज श्रुति साइनिंग ऑफ। चलो जी, लग जाओ काम पे।